अस्सलाम वालेकुम ब्यूटीफुल पीपल। आज हम एक और चीज़ का रिव्यू लेके हाज़िर हुए हैं, जो कि कीबोर्ड है। एक कंट्रोल कंपनी का मैकेनिकल कीबोर्ड है और चलें इसका रिव्यू स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप गाइस देख सकते हैं, ये है कंट्रोल कीबोर्ड। फुल मैकेनिकल कीबोर्ड है और आरजीबी लाइटिंग के साथ है। इसके टॉप पे डुअल यूएसबी टाइप सी है और ये इसकी बैक है। बैक पे मॉडल नंबर और इसका जो है थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दी हुई है। और बाकी आप इसके पीछे देख सकते हैं मैग्नेटिक है लगी हुई आर्मरेस्ट, और जो कि आप रिमूव करके किसी और जगह प्लेस कर सकते हैं। तो ये ड्रॉप कंट्रोल मैकेनिकल कीबोर्ड है। वेबसाइट पे आप देख सकते हैं, इसमें दो कलर आते हैं, मेटालिक ब्लैक और आई थिंक सो मेटालिक ग्रे आता है। ठीक है, तो और इसमें ये है कि बहुत प्रीमियम बिल्ड है ये। मतलब इसका जो तमाम कीबोर्ड की चेसी है वो लाइक आप कह सकते हैं कि स्टील बॉडी की बनी हुई है। ठीक है, स्टील या एल्यूमिनियम टाइप बॉडी की बनी हुई है, बहुत प्रीमियम लुक देती है। बाकी इसके हेड पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि लाइक ये देखें, इसमें एक तो बार है, मतलब एलईडी बार है इसके अंदर। और ये प्रॉपर तौर पे एक कस्टमाइज कीबोर्ड है। आप माइक्रो कीज इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसका ये बैक साइड पे जो है ये मैग्नेटिक है, आप किसी भी साइड पे एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें होल्स बने हुए हैं बैक साइड पे और आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। ठीक है, और इसके हेड पे भी मैं आपको अब दिखा देता हूँ। हेड पे इसके अगर पिक्चर में मौजूद है, वैसे मैंने अपनी वीडियो में भी दिखाया हुआ है, इसके हेड पे भी दो यूएसबीज लग सकती हैं। लाइक मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ, अगर यहाँ पे मौजूद है लाइक इसके इसके हेड पे लाइक दो यूएसबी दोनों साइडों पर टाइप सी लगती हैं। और उससे ये होता है कि आप जिस मर्जी पोजीशन में, आप लेफ़्ट और राइट पोजीशन में दोनों साइडों पर यूएसबी टाइप सी लगा सकते हैं। और ये इसकी स्पेसिफिकेशन है, 87 कीज़ इसके अंदर मौजूद हैं। और इसके अंदर जो कीज़ हैं कौन सी हैं, चेरी मैक्स कीज़ हैं, काफ़ी अच्छी कीज़ हैं। चेरी रेड से इसकी स्पीड ज़्यादा है और लाइक रिस्पॉन्स टाइम ज़्यादा अच्छा है, लेकिन इतना कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंस है। और डुअल टाइप कनेक्टर, मतलब दोनों लेफ़्ट राइट साइड पे इसके आप टाइप सी केबल लगा के अपने कंप्यूटर से कनेक्टिविटी कर सकते हैं। 1 ईयर की वारंटी मिलती है और कुछ एक्स्ट्रा स्विचेस वगैरह मिलते हैं। नम पैड इस पे मौजूद नहीं है। इसका बाय डिफ़ॉल्ट आपको सॉफ्टवेयर भी मिलता है। और बाकी मैंने आपको इसकी पिक्चर्स वगैरह, मैंने गैलरी आई थिंक सो मैं इसकी दिखा देता हूँ। ये इसकी गैलरी में फ़ोटोज़ वगैरह मौजूद हैं इसकी। काफ़ी प्रीमियम लुक आती है इसकी। नीचे भी आरजीबी लाइट है और ऊपर भी। तो इसकी जो प्राइसिंग है वो आई थिंक सो $200 है। यस, $200। और अभी डॉलर महंगा होने की वजह से काफ़ी महंगा पड़ जाता है कीबोर्ड, लेकिन काफ़ी प्रीमियम बिल्ड में आता है। नॉर्मल कीबोर्ड से आप इसका बिल्कुल कंपेयर नहीं कर सकते। और पाकिस्तान में ये लोकली अवेलेबल नहीं है। अगर आप खुद इंपोर्ट करवा सकते हैं तो आपको इंपोर्ट करवाना पड़ता है। और ये इसकी लुक है। लाइक आप इसके बटन्स कस्टमाइज़ कर सकते हैं, कुछ मंगवा के ऑर्डर्स करके डिफरेंट कलर के कीज़ इस पर प्लग इन कर सकते हैं। तो गाइज, आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और आप बेल आइकन लाजमी प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट आने वाली वीडियोस मिल सकें। और मेरी वीडियोस को ज़रूर लाइक करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर आपने कोई चीज़ पूछनी है मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करता हूँ। और सब्सक्राइब करना गाइस बिल्कुल ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें। And I've been chillin', watching the ocean with you, baby, up with a slow motion cruise.